हेलो फ्रेंड, नमस्कार। एलोपैथिक मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। एलर्जिकल खांसी, ये सूखी खांसी, बलगम को और एलर्जिकल गले में खराश, सर्दी जुखाम उसमें राहत देता है। इसकी डोज की बात कर लें तो इसको एडल्ट डोज में 10 ml सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। इसको छोटे बच्चों में 3 से 6 साल के बीच में 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। इसका एक्सपायरी डेट की बात करें तो 12/2022 मैन्युफैक्चरिंग डेट है। एक्सपायरी 11/2024 है। इसकी MRP की बात करें तो इसका 141 रुपये MRP है। ये हर मेडिकल पे इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लें। अगर हमारे वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।